गुड मॉर्निंग गाइस। ये देख रहे हैं आप जैसे कि वेंटिलेटर है। यहाँ पर हमारे पास अलग अलग कंपनीज़ के वेंटिलेटर होते हैं। फॉर एग्जांपल नेलकॉर, मिंड्रे, मैकेट। जैसे कि हमारे पास जो वेंटिलेटर है ये हैमिल्टन का है यहाँ पर। एंड इसमें वेंटिलेटर क्या होता है, एक ऐसी डिवाइस होती है जो मैकेनिकल ब्रेथ्स प्रोवाइड करता है पेशेंट को, जिनका क्या प्रॉब्लम होता है, रेस्पिरेटरी फेलियर वगैरह होता है। तो इसमें क्या होता है कि पेशेंट के अलग अलग मोड्स होते हैं वेंटिलेटर में, जो पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग हम सेट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें हमारे दो मोड होते हैं, वॉल्यूम कंट्रोल एंड प्रेशर कंट्रोल। जो वॉल्यूम कंट्रोल होता है इसमें यहाँ पर आप देख रहे हैं मोड्स हैं, सेटिंग। हम इसमें जाते हैं, इसमें जो भी हमें मोड सेलेक्ट करना होता है हम उसको प्रेस करते हैं। फॉर एग्जांपल CMV कंटिन्यूस मैंडेटरी वॉल्यूम मोड, SIMV, CMV। देन हमारे प्रेशर कंट्रोल में आता है स्पोन मोड, आता है PCV होता है। एंड हमारा ये क्या हो गया, इन्वेसिव मीन, जिसमें हमारा कोई भी ट्यूब हमने पेशेंट के अंदर इन्वेजली इंसर्ट करा हुआ है, ठीक है। एक आता है नॉन इन्वेसिव, जिसमें हम पेशेंट को मैकेनिकल ब्रेथ्स तो प्रोवाइड करते हैं और हम इसमें प्रेशर प्रोवाइड करते हैं पेशेंट को। फॉर एग्जांपल कोई पेशेंट है जो ऑक्सीजन तो ठीक से अमाउंट में ले पा रहा है, ठीक से वो रेस्पिरेटरी पैटर्न उसका सही है, ठीक से सब कुछ कर पा रहा है, लेकिन इतने प्रेशर से नहीं ले पा रहा है, उसका जो ब्रीथिंग है वो बिल्कुल अच्छा नहीं है। तो उसमें हम पेशेंट को CPAP मोड पे डालते हैं और नॉन इन्वेसिव में। देन यहाँ पर हमारे वेंटिलेटर की जो स्क्रीन रहती है, यहाँ पर सबसे पहले आप देख रहे हैं पीपिक, ये कैसा प्रेशर होता है। जैसे कभी कभार पेशेंट को सक्शन होता है, रेस्पिरेटरी पैटर्न उसका कोई ब्लॉकेज हो रखा है रेस्पिरेटरी ट्रैक में, तो हमारा जो पीक प्रेशर होता है ये इंक्रीज़ हो जाता है। देन यहाँ पर हमारा मिनट वॉल्यूम होता है। मिनट वॉल्यूम क्या होता है कि जो हमारा रेस्पिरेटरी रेट होता है इनटू रेस्पिरेटरी रेट इन। देन हमारा यहाँ पे ये BT होता है, टाइडल वॉल्यूम होता है। ये हमारा ब्रेथ सेट रेट होता है। सेट रेट हम पेशेंट की जो ब्रेथ होती है, हमें कितनी ब्रेथ्स प्रोवाइड करनी है ये उसके अकॉर्डिंग हम सेट करते हैं। इंस्पिरेटरी एक्सपिरेटरी रेशियो होता है। ये हमारा पीप होता है, पॉजिटिव एयरवे एंड प्रेशर। जो पीप होता है ये हमारे जो एल्वुलाई, जब एक्सपायरेशन हम करते हैं तो उस टाइम पे उसको मेंटेन करने के लिए, एक पॉजिटिव प्रेशर मेंटेन करने के लिए, ताकि एल्वुलाई हमारे कोलैप्स ना हो, उसके लिए हम पीप रखते हैं। देन हमारा FiO2, हम कितने % ऑक्सीजन पेशेंट को डिलीवर करना चाहते हैं, FiO2 फ्रैक्शन ऑफ इंस्पिरेशन ऑक्सीजन। देन अब हमारा क्या होता है, ये ग्राफ्स होता है। ग्राफ में क्या होता है कि अगर पेशेंट को सक्शन आ रहा है या कोई भी पेशेंट को प्रॉब्लम होता है